होती है। यह शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत करने, त्वचा की सेहत, ज़ख्मों को ठीक करने के लिए और एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी कार्य करती है। यह सर्दी, खांसी और अन्य संक्रमणों के उपचार में भी सहायक हो जाती है। दोस्तों, अब आइए जानते हैं क्या सावधानियां हमें अपनानी चाहिए इस दवा को इस्तेमाल करते वक्त। यदि आपको विटामिन सी से एलर्जी है तो सेप्टम 500 mg का सेवन ना करें। गर्भवती महिलाओं को और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को डॉक्टर के परामर्श के बाद ही यह दवा उपयोग करनी है। यह दवा किसी अन्य विटामिन सी सप्लीमेंट के साथ मिलाकर नहीं देनी चाहिए क्योंकि इससे ओवरडोज हो सकती है।